दोस्तों, पक्षियों की इस दुनिया में सभी पक्षियों का एक कॉमन दुश्मन पक्षी भी होता है और वो है उल्लू, जिसे देखते ही दूसरे पक्षी मार देते हैं। लेकिन सभी पक्षी उल्लू से इतनी नफरत क्यों करते हैं? दरअसल उल्लू शब्द का इस्तेमाल दूसरे को बेवकूफ बताने के लिए किया जाता है, लेकिन रियल लाइफ में उल्लू बहुत ही शातिर होता है। इसे रात के समय ज्यादा साफ दिखाई देता है और ये दूसरे पक्षियों के घोंसलों में घुसकर उनके बच्चों को खा जाता है, फिर चाहे वो घोंसला बाज का ही क्यों ना हो। और रात के समय उल्लू की तुलना में दूसरे पक्षियों को कम दिखाई देता है, इसीलिए रात का फायदा उठाकर ये कम मेहनत में शिकार कर लेता है। और यही वजह है कि उल्लू से दूसरे पक्षी नफरत करते हैं।